हेलो दोस्तों, आज मैं दिखाने वाला हूँ कि ये जो किंगस्टोन का रैम है, ये इसको अनबॉक्स करने का और इसका इंस्टॉलेशन भी मैं दिखाऊंगा। देखिए दोस्तों, ये है किंगस्टोन फ्यूरी बीस्ट जो DDR4 का रैम है। देखिए DDR4 ये 8 GB करके है, दोनों 16 GB है। देखिए दोस्तों, इधर DDR4 36 मेगाहर्ट्ज़ का है और CL 172121 है दोस्तों। इसका रैम कम जो लेटेंसी का कुछ है, और ये 16 GB करके, मतलब 16 GB है टोटल। ये 8 GB का स्टिक है और ये भी 8 GB का ही स्टिक है। तो चलिए इसको खोल लेते हैं। और इसका प्राइस है दोस्तों 6858 रुपीज़ ओनली। देखिए दोस्तों इधर, और इधर जो अमाउंट प्रिंट हुआ है दोस्तों, इसका तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। देखिए कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, लेकिन जो वर्ड में लिखा हुआ है वो 6858 ओनली लिखा हुआ है। और देखिए इधर ये इस रैम का ही है, किंगस्टोन फ्यूरी बीस्ट 8 GB 16 GB 8x2 36 मेगाहर्ट्ज़ का ये रैम है। तो इसको खोल लेते हैं। और दोस्तों इसमें देखिए XMP सर्टिफाइड है। ये इंटेल और AMD दोनों के लिए कंफर्टेबल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और देखिए इधर लिखा भी हुआ है इंटेल AMD। और ये जो लाइट है इसका RGB, ये भी आप कंट्रोल कर सकते हो। इधर ऑरा सिंक है। देखिए इधर आप MSI का जो लाइटनिंग सॉफ्टवेयर है उससे गीगाबाइट का ऑरस, जो मतलब RGB फ्यूजन 2 करके कुछ आता है, आसूस का आता है ऑरा सिंक करके, जिसका जो मदरबोर्ड है उसी में ही ये कंफर्टेबल है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ये सभी मदरबोर्डों पे आराम से चल जाता है। और इसका जो RGB लाइट है ये भी आप कंट्रोल कर सकते हो सॉफ्टवेयर के द्वारा। तो चलिए इसको खोल के दिखा देता हूँ, इसके बाद इंस्टॉलेशन भी मैं दिखाऊंगा। देखिए दोस्तों, इसके अंदर हमको मिलता है एक फ्यूरी का स्टिकर, जो कि कैबिनेट में लगाने के लिए बहुत ही सुंदर होगा। और ये पुस्तक, लाइफ टाइम वारंटी यानी इंस्टॉलेशन गाइड, और इसमें भी लिखा हुआ है लाइफ टाइम वारंटी। छोड़िए, इसका कोई ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए दोस्तों, ये ज़्यादा भारी नहीं है, जैसे XPG का आता है, ये बहुत XPG का भारी होता है। ये हल्का है, इतना भारी नहीं है, लेकिन ये जो डिज़ाइन है ये बहुत ही सुंदर है XPG से। देखिए ये नॉर्मल एक रैम है, 8 GB का ही है, XPG DDR4 का। ये 2000 में मिलता है, 2000 या 2100 में ये मिल जाता है। और ये आपको 3500 3600 करके मिलता है। और दोस्तों इस रैम के पीछे के साइड पे ये इसका सीरियल नंबर, मॉडल नंबर, कितना वोल्ट लेता है, कितना मेगाहर्ट्ज़ का है, कितना GB है, सब कुछ लिखा हुआ होता है। और इधर लिखा हुआ है 2 ईयर वारंटी, हीट ऑफ 2 वारंटी वॉइड इफ। ये रिमूव करने पे ये जो स्टिकर है इसका वारंटी ख़त्म हो जाएगा, इसको हमको रिमूव नहीं करना है। तो चलिए इसको मेरा PC में इंस्टॉल करके देखते हैं कि कैसा लगता है। देखिए दोस्तों, ये रैम को इंस्टॉल करने के लिए ये जो बीच का कटा हुआ है ये आपको लाइन करके बोर्ड के साथ लगाना है। और ये जो फ्यूरी लिखा हुआ है इसका F नीचे की तरफ होगा, इसका बाद ही लग जाएगा, तो और कुछ मैच नहीं करना है। अगर आपके पास 2 स्टिक हुआ तो आपको 2 नंबर और 4 नंबर पर लगाना है, 2 और 4। और अगर आपके पास एक ही स्टिक है तो आपको सिर्फ 2 ही नंबर पे लगा के ख़त्म कर लेना है। तो मैं पहले नंबर 4 पे लगा देता हूँ, इसके बाद नंबर 2 का। ये जो दोस्तों फ्यूरी लिखा हुआ है, इस फ्यूरी का F नीचे की तरफ होगा, तो ही ये लाइन हो जाएगा और कुछ नहीं देखना पड़ेगा। तो एडजस्ट होने पे अच्छे से दोनों साइड पे से अच्छे से प्रेशर देना पड़ेगा।
तो ये लॉक भी हो गया। तो देखिए ये अच्छे से लॉक भी हो गया है। तो अभी इसको ऑन करके देखते हैं कि कैसा लगता है। तो चलिए इसको ऑन करके देखते हैं कि लाइट कैसा है। तो ये जल नहीं रहा, जल गया दोस्तों। थोड़ा टाइम लगा जलने में, लेकिन जल गया। तो दोस्तों मैं कैमरा का फ्लैश बंद कर देता हूँ, नहीं तो ये अच्छे से नहीं दिखेगा। तो देखिए दोस्तों ये रेड कलर में जल रहा है। तो मैं मदरबोर्ड के द्वारा इसको कंट्रोल करने का कोशिश करता हूँ। तो देखिए दोस्तों मैंने अभी इसको कलर साइकिल में लगा दिया है। जो इस गीगाबाइट का मदरबोर्ड का जो सॉफ्टवेयर आता है RGB विजन, इसके मदद से मैंने इसको कंट्रोल कर सकता हूँ। ये मैंने अभी कलर साइकिल पे लगा दिया है, तो इसका कलर अभी चेंज होगा। और ये दोनों रैम स्टिक में जो RGB लाइट जल रहा है वो बिल्कुल ही सेम पैटर्न है, 19-20 का भी डिफरेंस नहीं है, बिल्कुल सेम है, जो कि बहुत ही सुंदर लगता है। 4 होने से और भी सुंदर लगता। आउट ऑफ बजट है 4, क्या कर सकते हैं। तो इतना ही था। तो मिलते हैं अगले वाले वीडियो में। वैसे ये देखने में बहुत ही सुंदर है दोस्तों। ये जो इधर ये स्टील होने के वजह से इसको डायरेक्ट पूरा नहीं है, इसमें डिज़ाइन है, इसलिए ये सुंदर लगता है। और दूसरे रैम में ये पूरा ही लाइट है, तो इसलिए दूसरे रैम से ये थोड़ा डिफरेंस है। और ये किंगस्टोन जो है वो एक US ब्रांड है, जो बहुत ही अच्छा ब्रांड है किंगस्टोन। और किंगस्टोन का जो ये मेमोरी है, मतलब रैम है, ये ऑटोमेटिक ही ओवरक्लॉक सपोर्ट कर लेता है, आपको कुछ नहीं करना पड़ता। तो ये बहुत ही अच्छा फीचर है, इसलिए मैंने किंगस्टोन लिया। XPG या एडाटा या फिर क्रूशल का मैंने नहीं लिया। मुझे किंगस्टोन बहुत ही अच्छा लगता है और इसका परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छा है। और ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, ये मैंने खुद का पैसा देके खरीदा है। 36 मेगाहर्ट्ज़ का ये रैम है, 8 GB करके दोनों 16 GB का। और मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा।